भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप? तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। अब आए ना लाइन पे। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। एक जमाना था जब हम भी गरीब हुआ करते थे। पैसा ही पैसा होगा। औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर। अमीर आदमी देखा नहीं कि भिखारी की तरह भीख मांगना शुरू है? मैं नहीं मानता। अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब। नाक में दम कर रखा तू। औरत बनने का शौक है।